बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर आबिद और आज हम एक ऐसी डिज़ीज़ के बारे में बात करेंगे जो हर शख्स को ज़िंदगी में कभी ना कभी ज़रूर होती है। तो खांसी या कफ़। खांसी एक मुदाफ़ती अमल है जो कि हमारे सांस की नाली को किसी भी ज़र्रे सेक्रेशन से साफ़ करने के लिए होता है। जब भी आपकी सांस की नाली में कोई ऑब्स्ट्रक्शन या रुकावट आएगी, चाहे वो बलगम की सूरत में है या किसी और सूरत में है, तो हम खांसेंगे। खांसी की 5 अक़साम होती हैं। एक आम आप जैसे कि आप जानते हैं बलगमी खांसी, खुश्क खांसी या ड्राई कफ, ब्रोंकाइटिस, पोस्ट वायरल कफ और काली खांसी। अगर नज़ला ज़ुकाम और बुखार के साथ आपको 2 या 3 हफ्ते मामूली खांसी है तो आप इसे नॉर्मल समझें। लेकिन इसके साथ साथ अगर आपकी खांसी 3 हफ्ते से ऊपर जाती है और उसके साथ साथ कुछ और अलामात हैं तो इसके लिए आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है और साथ साथ उसे दायमी खांसी भी कहा जाता है। खांसी की कई वजूहात होती हैं जिसमें एलर्जिक खांसी, नमूनिया, बुखार या इन्फेक्शन, टीबी, फेफड़ों का कैंसर, स्मोकिंग, फेफड़ों की इन्फेक्शन। और ये याद रखें कि खांसी कई बीमारियों से जुड़ी हुई है और इसे मामूली नहीं समझना चाहिए। दमा और एलर्जी की सूरत में भी नाक और हलक की झिल्ली मुतवार्म यानी सोजन हो जाती है, सोजिश हो जाती है, जिसकी वजह से भी खांसी होती है। अगर आपको खांसी हो और साथ ये जो अलामात मैं आपको बताऊंगा ये आप महसूस करें तो आप डॉक्टर से रुजू करें फिलफौर। अगर आपको खांसी के साथ साथ सांस लेने में तंगी हो रही है, फिर आपको लंबे अरसे तक बुखार है, शाम के टाइम साथ बुखार आता है और खांसी होती है जो कि टीबी की ट्यूबरकुलोसिस की भी अलामत है। इसके अलावा आपको बलगम में खून आता है, वीकनेस आप फील करते हैं और थकावट है, भूख में कमी है और आपके सीने से सीटी की आवाज़ें आएँ। अगर सीटी की आवाज़ें आएँ तो आपने फिलफौर डॉक्टर से रुजू करना है। इसके साथ साथ अगर आपको छाती में दर्द हो तो आप भी फिलफौर डॉक्टर से रुजू करें खांसी के साथ साथ। लेकिन अगर आपको आम खांसी हो तो आप घर में आराम करें, कोई खांसी का शरबत लें, भाप लें, गर्म पानी इस्तेमाल करें और एक हर्बल में आपको मैं कावा बताता हूँ, वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड है। आपने एक लीमू ले लें, अदरक का एक टुकड़ा ले लें, उसको खूब गर्म करें, 2 प्याली पानी डालें, जब वो एक रह जाए तो उसमें आपने 1 चम्मच शहद डाल लेना है। तो आप ये इस्तेमाल करें। बहुत ज़्यादा आपको अगर आम खांसी जो नज़ला ज़ुकाम बुखार की वजह से होती है तो बहुत ज़्यादा आपको जल्दी रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा आप होम्योपैथी में एक मेडिसन है ड्रोसरा, जिसको आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं। इसके मदर टिंचर के 10-10 कतरे सुबह, दोपहर, शाम, पुरानी से पुरानी खांसी हो या काली खांसी हो, बहुत ज़बरदस्त और अफेक्टेड रिजल्ट हैं इस मेडिसिन के। और साथ डॉक्टर रैकविक का आप जस्ट यूसीन सिरप R8 इस्तेमाल करें 1-1 चम्मच 3 टाइम। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम, बुखार या एलर्जी की वजह से खांसी होगी तो इससे बहुत जल्दी आप बेहतर हो जाएंगे। तो आपको अल्लाह ताला सेहत दे और कोशिश करें कि सेल्फ मेडिकेशन न करें। जब भी आपको मसला हो तो डॉक्टर से रुजू करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो।